to another breaking development. A help desk has also now been set up, where announcements are also currently being made for the relatives of the train number 12578 Mysuru-Darbhanga Express, which has collided with the goods train. Meanwhile, the announcement at Darbhanga station, Nitish Kumar has said that the preparations are being made for the relatives of the passengers, where all necessary arrangements will be made. All right, joining me to share more details is my colleague Ritesh Mishra. Ritesh, now the help desk has been set at the Darbhanga station, and what is the latest that you're tracking from their point, and what exactly is the toll where it is being given to understand the number of people who have suffered the injuries? अब बिल्कुल देखिए, सबसे बड़ी बात है कि पर ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे जैसे ही ये दुर्घटना हुई वो फौरन हरकत में आया और उसने कई सारे अधिकारियों को लगा भी दिया कल रात से ही कि जो लोग भी इसमें इंजर्ड हैं, जिनके भी परिजन दरभंगा पहुंचने वाले थे, क्योंकि ये ट्रेन तमिलनाडु से मैसूर से दरभंगा के लिए रवाना हुई थी और बीच में ही क्या इस तरह से एक्सीडेंट हुआ। तो इसको लेकर ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे के जितने भी अधिकारी हैं वो एक्शन में है और हेल्प डेस्क बनाया गया है और हेल्प डेस्क पर तमाम जो जानकारी है वो अधिकारी दे रहे हैं। इसके अलावा जो लोग घायल हैं इसमें तो उनके परिजनों को एक एक अपडेटेड जानकारी मिल रही है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी अपने अधिकारियों को कहा है कि जितना भी हो सके जो भी लोग इसमें इंजर्ड हैं, पीड़ित हैं, उनके जो परिजन हैं, उन लोगों को तमाम तरह की सुविधाएं पहुंचाई जाए, उनको हेल्प किया जाए ताकि किसी तरह की परेशानी उन तक ना हो सके। बाकायदा इसके लिए हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया गया है, अलग अलग जोन में बांटा गया है। समस्तीपुर जोन के लिए अलग हेल्पलाइन नंबर है, दरभंगा के लिए हेल्पलाइन नंबर है। तो इन हेल्पलाइन नंबरों से भी लोगों को काफी राहत मिल रही है। जी।